वो जैसे चल रहा है वैसे ही चल रहा है, जैसे खा रहा है वैसे ही खा रहा है, बिल्कुल कॉपी पेस्ट। तो बच्चों, कैसा लगा बंदरों का ये मस्ती भरा वीडियो? अगर तुम्हें ये पसंद आया तो इस वीडियो को लाइक करो, अपने दोस्तों के साथ शेयर करो और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलना, ताकि तुम ऐसे ही और मजेदार वीडियो देख सको। जल्दी करो।